सो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो आज मैं फिर से नया वीडियो को लेकर आ गए हैं, जो कि एक सोनी का होम थिएटर है। इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हो इसके अंदर का जो लोगो, ये भी दिखा देता हूँ आपको। इसके अंदर का जो मॉडल नंबर, ये भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखो, इसका मॉडल नंबर है। जो ये सोनी का ओरिजिनल होम थिएटर नहीं, इसका कॉपी होम थिएटर है। तो इसके अंदर का जो प्रॉब्लम था, बेस नहीं बाज रहा था। तो मैंने इसको क्या किया, इसके अंदर जो मैंने ओपन किया उसका वीडियो अभी मेरे पास करंटली डिलीट हो गया है। तो मैं फिर से वीडियो नहीं बनाना चाहता हूँ, आप लोगों से भी इसका प्रॉब्लम बताना चाहता हूँ कि इसका जो बेस का स्पीकर का जो दो वायर था वो अंदर से टूट गया था। तो मैंने उसको सिर्फ सोल्ड कर दिया। तो मेरा जो होम थिएटर है ये ओके हो गया है। तो अब मैं इसको प्ले करके आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है या नहीं है। तो चलो वीडियो को, तो ये वीडियो यहीं तक था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर लेना, चैनल पर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, खूब बात जल्द।